हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे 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 कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे मु मोर परमाराध्यतम गुरुदेव ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजक आचार्य अष्टोत्तरस्थ श्री श्रीमद् गौर गोविंद गोस्वामी महाराज एवं ओम विष्णुपाद परमहंस परिव्राजक आचार्य अष्टोत्तरस्थ श्री श्रीमद् भक्तिवेदांत नारायण गोस्वामी महाराजंकर पाद पद्मरे अनंत कोटि प्रणति ज्ञापन करी तांकर अहितुकी कृपा भिक्षा करुछि। आमने श्रवण करथिले जे भक्त ध्रुव ए भक्त ध्रुवंकर चरित्र तांकर भक्ति किमिति थिला भक्त ध्रुव भगवान नारायण को किमिति प्राप्त कले आम इस संबंध में भक्त ध्रुवंकर चरित्र श्रवण करथिले। भक्त ध्रुवंकर दृढ़ संकल्प देखि नारद मुनि जे कि भगवान प्रेरणा रे सेठी उपस्थित होते एवं गुरु रूपे कार्य करी ध्रुव को से द्वादश अक्षर विशिष्ट वासुदेव मंत्र प्रदान कले ओं नमो भगवते वासुदेवाय एवं ए मंत्र जपर विधि ए मंत्रर ध्यान तार इष्टदेव मंत्र सहित आमर संबंध सबु किछि नारद मुनि ध्रुव को बतेले एवं किमिति ए मंत्र को साधन कले भगवान नारायण प्राप्त हेबे तार विधि बतेले विशेष करी तांकु एवळे एक स्थान को पठेले जोटिक तांकर अभिष्ट अति शीघ्र प्राप्ति हो जीव तांकर मंत्र सिद्धि हो जीव अर्थात भगवान नारायण का दर्शन अति शीघ्र ही लाभ हो जीव से ब्रजमंडल भगवान जो कृष्णकर लीलाभूमि ए ब्रजभूमि ए ब्रजभूमि जो द्वादश वन रही
ସେଥିରେ ଯେଉଁ ମଧୁବନ, ଏ ମଧୁବନରେ ଯେଉଁଠିକି ଭଗବାନ କୃଷ୍ଣଙ୍କର ଗୋଚାରଣ ଲୀଳା, ଯେଉଁଠି କୃଷ୍ଣ ଗାଈ ଚରିବାକୁ ଆସୁଥିଲେ, ମଧୁକୁଣ୍ଡ ରହିଛି। ସେ ମଧୁବନରେ ଯମୁନା ନଦୀର ତଟବର୍ତ୍ତୀ ସ୍ଥାନରେ ଧ୍ରୁବଙ୍କୁ ନାରଦ ମୁନି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଲେ, ତୁମେ ସେଇଠି ଯାଇ ନିଜର ତପସ୍ୟା, ନିଜର ଭଜନ ଆରମ୍ଭ କର। ତେ ଧ୍ରୁବ ନାରଦ ମୁନିଙ୍କ ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ବାସୁଦେବ ମନ୍ତ୍ରକୁ ଜପ କରି ଏବଂ ସେ ମନ୍ତ୍ର ଦ୍ୱାରା ଭଗବାନ ନାରାୟଣଙ୍କର ଉପାସନା କରିବାକୁ ଆରମ୍ଭ କଲେ। ଯମୁନାର ଜଳ, ବଣରୁ ସଂଗୃହୀତ ଫଳମୂଳ, ପୁଷ୍ପ ଦ୍ୱାରା ତ୍ରିସନ୍ଧ୍ୟା ଭଗବାନ ନାରାୟଣଙ୍କୁ ଆରାଧନା କରି ମନ୍ତ୍ର ଜପରେ ମଗ୍ନ ହେଲେ। ଆମମାନେ ମଧ୍ୟ ମନ୍ତ୍ର ସାଧନା କରୁଛନ୍ତି, ଜପ କରୁଛନ୍ତି, କିନ୍ତୁ ଆମେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପରେ ଗୁରୁଙ୍କର ଆନୁଗତ୍ୟରେ ତପ ଆଚରଣ କରୁନାହିଁ। ଗୁରୁ କିଛି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଅନ୍ତି, ତପସ୍ୟା କରିବାକୁ ଆମକୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଅନ୍ତି, କାରଣ ଆମକୁ କିଛି ବିଧି ଆଉ ନିଷେଧ ପାଳନ କରିବାକୁ ହୁଏ। ଏ ବିଧି ନିଷେଧ ଯଦି ପାଳନ ନ କରିବା, ତାହେଲେ ମନ୍ତ୍ର ଅତି ଶୀଘ୍ର ଫଳ ପ୍ରଦାନ କରିବ ନାହିଁ। ଯେପରି ଡାକ୍ତର ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ଆମେ ଯଦି ଔଷଧ ସେବନ କରିବା, ଡାକ୍ତର ଆମକୁ ପଥି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ କରନ୍ତି ଯେ କ'ଣ ଖାଇବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଆମ ଡାଏଟ୍ କ'ଣ ହେବା ଦରକାର, ଆମ ପାଇଁ ନିଷେଧ କ'ଣ ହେବା ଦରକାର, କେଉଁ ଜିନିଷକୁ ଆମକୁ ବଞ୍ଚିକି ରହିବାକୁ ପଡ଼ିବ, କେଉଁ ଜିନିଷ ଆମ ପାଇଁ ନିଷେଧ ଆଉ କେଉଁ ଜିନିଷ ଆମ ପାଇଁ ସେବନୀୟ। ଏଇଭଳି ଯଦି ଡାକ୍ତରଙ୍କର ତତ୍ତ୍ୱାବଧାନରେ ଆମେ ପ୍ରପର୍ଲି ଠିକ୍ ଭାବରେ ଔଷଧ ସେବନ କରିବା, ଆମେ ଆରୋଗ୍ୟ ଲାଭ କରିବା, ସୁସ୍ଥ ହୋଇଯିବା। ସେଭଳି ପରମାର୍ଥିକ ରାଜ୍ୟରେ ଗୁରୁ ମଧ୍ୟ ସାଧୁ ବୈଦ୍ୟ ଆମର ଅନର୍ଥ ଦୂର କରିବା ପାଇଁ, ଆମକୁ ଶୁଦ୍ଧ କରି ଆମକୁ ନିଜର ଅଭୀଷ୍ଟ ସିଦ୍ଧି ପ୍ରାପ୍ତ କରାଇବା ପାଇଁ କିଛି ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦିଅନ୍ତି, ଆମକୁ ଅନୁଶାସନ ରଖନ୍ତି, ଏବଂ ସେହି ନିୟମରେ ଯଦି ଆମେ ରହିବା ଏବଂ ସେହିଭଳି ନିର୍ଦ୍ଦେଶକୁ ପାଳନ କରିବା, ତାହେଲେ ଶୀଘ୍ର ହିଁ ଆମର ମନ୍ତ୍ର ସିଦ୍ଧି ହେବ ଏବଂ ଆମେ ଏହି ଭକ୍ତି ମାର୍ଗରେ ଅଭୀଷ୍ଟ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଅତି ଶୀଘ୍ର ପହଞ୍ଚିପାରିବା, ଭଗବାନଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତ କରିପାରିବା। ସେଥିପାଇଁ କୁହାହେଲା ଯେ ଧ୍ରୁବ ହେଲେ ବହୁତ ବାଳକ ଥିଲେ, 5 ବର୍ଷର, ସେ ଠିକ୍ ଠିକ୍ ଭାବରେ ଅତ୍ୟନ୍ତ ବାଳକ ସ୍ୱଭାବ, ସରଳତା ସ୍ୱଭାବ। ତାଙ୍କର ପ୍ରଥମ ଗୁରୁ କିଏ ଥିଲେ? ଧ୍ରୁବଙ୍କର ପ୍ରଥମ ଗୁରୁ ହେଲେ ତାଙ୍କର ମାତା, କାରଣ ମାତା ହିଁ ତାଙ୍କୁ ଭଗବତ ପ୍ରାପ୍ତିର ମାର୍ଗ ବତେଇଲେ। ସେଥିପାଇଁ ମାତାଙ୍କୁ କୁହାଗଲା ତାଙ୍କର ଶିକ୍ଷା ଗୁରୁ ବା ତାଙ୍କର ପଥ ପ୍ରଦର୍ଶକ ଗୁରୁ, ତାଙ୍କୁ ଭଗବାନଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତ କରିବାର ଯେଉଁ ମାର୍ଗ ଦେଖାଇବା ଗୁରୁ ହେଲେ ତାଙ୍କର ମାତା ସୁନୀତି। ତେଣୁ ସୁନୀତିଙ୍କୁ କୁହାଯାଏ ଧ୍ରୁବଙ୍କର ପଥ ପ୍ରଦର୍ଶକ ଗୁରୁ। ସୁନୀତିଙ୍କର ଯଦି ସେଭଳି କୃପା ନ ହୋଇଥାନ୍ତା, ବାଳକ ଧ୍ରୁବ କେବେ ନାରଦ ମୁନିଙ୍କ ଦର୍ଶନ ପ୍ରାପ୍ତ କରିପାରିନଥାନ୍ତେ, ନା ସେ ଭଗବାନ ନାରାୟଣଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ କରିଥାନ୍ତେ। ତେଣୁ ଧ୍ରୁବ ଆଜି ଗୁରୁ ନାରଦ ମୁନିଙ୍କର ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ମଧୁବନରେ ତପସ୍ୟାରତ। ସେ କେମିତି ତପସ୍ୟା କଲେ, ତାଙ୍କର ତପସ୍ୟା କେତେ କଠୋର ଥିଲା ଯେ ମାତ୍ର 6 ମାସ ମଧ୍ୟରେ ଭଗବାନ ନାରାୟଣ ସାକ୍ଷାତ ରୂପରେ ଉପସ୍ଥିତ ହେଲେ ଏବଂ ଧ୍ରୁବଙ୍କୁ ଦର୍ଶନ ଦେଇ ଧନ୍ୟ କଲେ। ଗୁରୁ ନାରଦଙ୍କର ନିର୍ଦ୍ଦେଶରେ ଏ ନାରଦ ମୁନି ଭଗବାନଙ୍କର ପ୍ରିୟ ଭକ୍ତ ଥିଲେ। ଭଗବାନଙ୍କ ପ୍ରେରଣାରେ ଧ୍ରୁବଙ୍କ ଜୀବନରେ ଉପସ୍ଥିତ ହେଲେ ଏବଂ ଭଗବତ ପ୍ରାପ୍ତିର ମାର୍ଗକୁ ଦେଖାଇଦେଲେ। ସେଥିପାଇଁ କୁହାହେଲା କୃଷ୍ଣ କୃପାତେ ଗୁରୁ ମିଲେ। ଭଗବାନଙ୍କର କୃପାରୁ ହିଁ ସଦ୍ଗୁରୁ ଜୀବନରେ ଆସିକି ଉପସ୍ଥିତ ହୁଅନ୍ତି ଏବଂ ଭଗବାନଙ୍କୁ ପ୍ରାପ୍ତ କରିବାର ସମସ୍ତ ମାର୍ଗ ଆମକୁ ଦେଖାନ୍ତି। ଆମକୁ କେବଳ ଧ୍ରୁବ ଭଳି
ध्रुव बाळक जेमिति सरल स्वभाव रे सब किछि नतमस्तक ही गुरुंकर निर्देश को ठीक ठीक भाव रे पालन करिया को लागिले। बाळक माने निष्कपट थांती सेति पई तांको बहुत शीघ्र ही सब किछि प्राप्त हे पारे। सेति पई कहागला ए भक्ति मार्ग रे जदि हमें भक्ति करिया को चाहंती भक्ति साधन करिया को चाहंती तले हम तो वी हैव टू बिकम लाइक चाइल्ड लाइक सिंपल। सिंप्लीसीटी इज वैष्णविजम। जब तुम्हें भगवान कर परम भक्त चाहूँच तेल सिंप्लीसीटी अर्थात डुप्लीसीटी बा कपटता रहित तो ही सरल स्वभाव द्वारा जदि आम नतमस्तक ही गुरुंकर समस्त निर्देश आदेश एवं निषेध को पालन करवा तो अवश्य ही आम को बहुत शीघ्र मंत्र सिद्धि प्राप्ति हेब एवं भगवान प्राप्त हो जाए। तार उदाहरण ले ज्वलंत उदाहरण ले ए भक्त ध्रुव। ध्रुवंक भगवान एते जल्दी प्राप्त हर कारण होची से सरल थिले एवं बालक थिले। नारदंकर समस्त आदेश निर्देश को पालन कले तांक हृदय रे कपटता थिलानी। बालक स्वभाव त्रिसंध्या जमुना रे स्नान करी बणुरु संग्रहित फल मूल पुष्प द्वारा भगवान नारायण कर आराधना कले एवं मंत्र जपरे मग्न हेले। मंत्र थिला ओं नमो भगवते वासुदेवाय। भगवान नारायण कर ध्यान करी तांकु चिंतन करी एकाग्र चित्त होई से तपस्या रत हेले। से किमि तपस्या कले प्रथम मास तले प्रारंभ कले तपस्या। से समय रे तीनी दिन अंतर रे थरे मात्र आहार करुथले उपवास रही। ध्रुव तीनी दिन अंतर रे बा तीनी दिन रे थरे मात्र फल आहार करी पुणी तीनी दिन परे पुणी फल आहार करुथले। तीनी दिन अंतर रे एकमात्र फल आहार करी ध्रुव तांकर तपस्या कले। प्रथम मास संपूर्ण होई जेते प्रभु नारायणकर दर्शन लाभ नहला द्वितीय मास रे से तांकर तपस्या को आहुरी तीव्र कर देले। द्वितीय मास उपस्थित हेले ध्रुव 6 दिन अंतर रे फलार त्याग कर देले। बणुर संग्रहित सुखिला घास सुखिला पत्र को सेवन करी 6 दिन अंतर थरे सेवन करी निजर तपस्या आचरण कले। नारायण कर आराधना कले कठोर तपस्या अत्यंत उग्र तपस्या। 5 वर्षर बालक 6 दिन रे मात्र थरे भोजन करुचंती शिवि बणरु संग्रहित घास एवं सुखिला पत्र। द्वितीय मास अतिवाहित होगला जेते भगवान कर दर्शन लाभ नहला। तृतीय मास आसी उपस्थित हला। ध्रुव तांकर तपस्या को आहुरी अधिक तीव्र कर देले। तृतीय मास रे 9 दिन अंतर रे 9 दिन रे थरे जलपान कले पुणी 9 दिन उपवास पुणी थरे जलपान करी एभली भाव रे तृतीय मास को अतिवाहित कले। तेबे भी भगवान नारायण कर दर्शन लाभ जतले नहला। चतुर्थ मास तो उपस्थित हला। चतुर्थ मास रे ध्रुव प्राणायाम द्वारा निजर वायु को से कंट्रोल करी नियंत्रण करी वायु भी से निश्वास भी सेवन करिवेनी। के दिन थरे करिवे ना 12 दिन रे थरे। 5 वर्षर बालक 12 दिन पर्यंत निश्वास को रुद्ध करी 12 दिन परे थरे मात्र वायु पुणी सेवन करी पुणी 12 दिन एभली भाव रे चतुर्थ मास को अतिवाहित कले ध्रुव। तेबे भी प्रभु नारायण भगवान कर दर्शन जितने नहला। पंचम मास रे तांकर तपस्या को आहुरी अधिक तीव्र कर देले। पंचम मास जो उपस्थित हला से समय ध्रुव वायु सेवन मध्य कले नाही अर्थात वायु को रुद्ध कर देले।
वायु सेवन नकरी पूर्ण रूप से वायु को कंट्रोल करी नियंत्रण करी निश्वास न नहीं वायु रुद्ध करी तपस्या कले पंचम मास रे ध्रुव जो समय ध्रुव श्वास को रुद्ध कर देले वायु भी सेवन कले नहीं से समय देवता मानकर श्वास रुद्ध हो लगला देवता मानले भगवान प्रतिनिधि इस समाज रे यही पृथ्वी से मानले पालनकर्ता भगवान हाँ प्रतिनिधि से माने तांकर श्वास रुद्ध हो लगला आ ध्रुवंकर तपस्या रे ब्रह्मांकर आसन टलमल होवा लगला समस्त देवता माने ब्रह्मांक समेत भगवान नारायण के पाखरे प्रार्थना कले हे प्रभु आपण यदि सृष्टि को रक्षा करिया को चाहंती तेबे ध्रुव को दर्शन दियंतु ता तपस्या रा फल प्रदान करंतु तार अभिष्ट फल प्रदान करंतु आपण दर्शन दियंतु नहले ए सृष्टि विनाश हे जीव गुरु श्री नारद मुनि निर्देश रे तांकर अनुगत्य रे तांकर निर्देशित मंत्र जप करी ध्रुव मधुवन रे तपस्या रत एभली कठोर तपस्या कले जिमिति कहले जे ध्रुव प्रथमे तीन दिन अंतर रे फलार करथुले एवं द्वितीय मास छ दिन अंतर रे बणर सुखिला पत्र एवं घास सेवन करी तपस्या कले तृतीय मास रे नौ दिन रे थरे केवल जलपान करी थरे मात्र जलपान करी नौ दिन पर्यंत उपवास रही तपस्या कले एवं चतुर्थ मास रे बार दिन रे थरे निश्वास नहीं बार दिन पर्यंत श्वास को रुद्ध करी तपस्या कले तेबी भगवान नारायण कर दर्शन लाभ नहला पंचम मास रे पूर्ण रूपे श्वास को रुद्ध करी ध्रुव कठोर तपस्या कले एवं मंत्र द्वारा भगवान को ध्यान करिया को लागिले से समय देवता मानकर श्वास रुद्ध हैला समग्र सृष्टि रे जीव मानकर श्वास रुद्ध हो गला ब्रह्मांकर आसन टलमल को लागिला देवतांकर समेत ब्रह्माजी भगवान नारायण पाखरे उपस्थित ही प्रार्थना कले एवं ध्रुवंकु अति शीघ्र दर्शन देवा पाई विनती कले जो समय षष्ठ मास उपस्थित होला पंचमास संपूर्ण होला से समय ध्रुव जो समय ध्यान करुछन्ते श्वास रुद्ध अवस्था रे से समय हठात तांको ध्यान रु भगवान नारायण के दर्शन अंतरित हो गला ध्रुव अत्यंत व्याकुलित हो गले जे भगवान को दर्शन कहीं मत ध्यान रे हो नहीं से आखि खोलले से समय साक्षात प्रभु नारायण उपस्थित होती सम्मुखरे ध्रुवंक सम्मुखरे शंख चक्र गदा पद्मधारी भगवान नारायण साक्षात रूपरे ध्रुवंकर समक्ष रे उपस्थित होती ध्रुव अत्यंत प्रसन्न हो गले भगवान को दर्शन करी गदगद हो गले एवं भगवान को स्तुति करिया को चाहूचंती कि स्तुति करी पाउना से बालक मात्र ध्रुव स्तुति करिया को अनेक जिनस चाहूचंती भगवान को स्तुति करिवे प्रार्थना करिवे किंतु करी पारु नहाती भगवान को कले तांगर शंख को ध्रुवर गालरे स्पर्श कराइ देले एवं ध्रुवर उदय विभिन्न प्रकार बाणी प्रकाशित हैला अनेक स्तुति कले बहुत सुंदर सुंदर स्तुति कले भगवान को प्रसन्न तक किंतु भगवान कहिले ध्रुव मोर दर्शन अमोघ एवं तुम्हें जो राज्य प्राप्ति पाई ए तपस्या प्रारंभ करथिल मु तुमको आज इसे राज्य प्रदान करुछि सारा विश्व रे 36,000 देवतांकर वर्ष रे 36,000 वर्ष तुम तपस्या करिवो तुमको अविचल चलित जो ध्रुव लोक जो कि सृष्टि रे प्रलय होबनी ध्रुव लोक प्रदान करुछि कि ध्रुव से समय रे व्याकुल हे गेले कले प्रभु मु वास्तव रे
ए राज्य चाहे नहीं, मु त अज्ञानी बालक, मु केवल हाँ काच खोजुथिली ए राज्य प्राप्ति करी, पितांकर अधिकार राज्यर अधिकार प्राप्ति करी, किंतु आपण को दर्शन होगला जे कि हीरा हीरा प्राप्त होगा परे मु सब राज्य कौन प्रकार अभिलाष मोर उदय नाही। किंतु भगवान कहिले ध्रुव तुम्हें जोपाई निजर तपस्या भक्ति तुम आचरण कल तुमको सारा ग्रहण करने को पड़ो। ध्रुव अत्यंत व्याकुत कांदवाक लगे, ध्रुव अनुताप करने को लगे, हाय मु कौन कली, मु भक्ति तो कली, एत कठोर साधना कली, भगवान को दर्शन लाभ कली, किंतु मु ठीक भाव कली ना। जो आम भक्तिर संज्ञा आम श्रवण कले अन्याभिलाषिता शून्यम ज्ञान कर्माद अनावृतम, ध्रुवंकर जो भक्ति थिला से अन्याभिलाष शून्य नथिला, तांको भितरे राज्य अभिलाष थिला, सेतिपाई राज्य प्राप्ति स्वर्ग प्राप्ति ए सब अभिलाष नहीं जदि आम भक्ति करिवा तले आमर जो भगवान कर अनुशीलन कृष्ण अनुशीलन से शुद्ध भक्ति हम ना, से जीव कर्म मिश्रा भक्ति, अर्थात से भक्ति कर्म मिश्रा भक्ति रूप से प्रचलित शुद्ध भक्ति नुहे। से आम को मन रखा पड़े कौन से अभिलाष न रखी, ए सांसारिक जागतिक छोट छोट अभिलाष को त्याग करी निष्कपट ही जदि आम भगवान को प्रार्थना कर आराधना करवा अवश्य यही भूल आवानी। ध्रुव साक्षात वैकुंठ को सही समय जापारी था, किंतु ये अभिलाष जो ताकू राज्य ग्रहण करिया पड़ला एवं भगवान को धाम को जीवापाई विलंब होगा। ये हूँ शिक्षा। से भाई जो मैंने मुक्ति अभिलाष नहीं भगवान को अनुशीलन करुंट भक्ति करुंकर भक्ति हूँ ज्ञान मिश्रा भक्ति, कर्म मिश्रा भक्ति आउ ज्ञान मिश्रा भक्ति, ये शुद्ध भक्ति नुह, ये जो विद्या भक्ति जमी शुद्धा भक्ति रही विद्या भक्ति रही तेनाली विद्या भक्ति को आचरण नक आम को अन्याभिलाषिता शून्य है, सांसारिक कौन सी कामना भौतिक कामना को त्याग करी केवल भगवान कर भक्ति तांकर सेवा अभिलाष करी यदि आम भक्ति करिबा भगवत अनुशीलन करिबा कृष्ण अनुशीलन करिबा तेब आम भक्ति हो उत्तम भक्ति श्रेष्ठ भक्ति। से भक्त ध्रुवंकर चरित्र रु शिक्षा मिलू जे भक्त ध्रुवंकर जो भक्ति थिला सीथिला कर्म मिश्रा भक्ति, आम मैने शुद्ध भक्ति आचरण करा दरकार। ध्रुव यद्यपि भगवान जो प्रिय भक्त थिले भगवान दर्शन देले तेबे भी तांकर भक्ति थिला कर्म मिश्रा भक्ति, ए शिक्षा में लाभ कले। आज ये ध्रुवंकर प्रसंग सहित आज वक्तव्य को मुठार विराम दूची। आगामी दिन में अन्यान्य भक्तंकर चरित्र रु तांकर भक्ति संबंध में आम मैने शिक्षा लाभ करवा माजे इतनी कही बाणी को मुठी विराम दूची। हरे कृष्ण।